में भी बसे हमारा नमन देश को बल को, किसी ग्रंथ पर खिले विपिन का नमस्य है फूल, सुखी घोष में नहीं गुणों का आदि शक्ति का मूल। ऊंच नीच का भेद न माने वही श्रेष्ठ ज्ञानी है, दया धर्म जिसमें हो सबसे वही पूज्य प्राणी है, क्षत्रिय वही भरी हो जिसमें निर्भयता की आग, सबसे श्रेष्ठ वही ब्राह्मण है हो जिसमें तप त्याग। तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बदला के, पाते हैं जग से प्रशस्ति अपना कर्तव्य दिखला के, हीन मूल की ओर देख जो गलत कहे या ठीक, तीर खींच कर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। जिसके पिता सूर्य थे माता कुंती सती कुमारी, उसका पलना हुई धार पर बहती हुई पिटारी, सूत वंश में पला जगह भी नहीं जननी का शीर, निकला कर्ण सभी युगों में तब भी अद्भुत वीर। तन से समरशूर मन से भावुक स्वभाव से दानी, जाति गोत्र का नहीं शील का पौरुष का अभिमानी, ज्ञान ध्यान शस्त्रास्त्र शास्त्र का कर सम्यक अभ्यास, अपने गुण का किया करने आप स्वयं विकास। अलग नगर के कोलाहल से अलग पूरी पूरी जन से, कठिन साधनों में उद्योगी लगा हुआ तन मन से, निज समाधि में निरत सदा निष्कट बढ़ता में चूर, वन्य कुसुम सा खिला कर जबकि आंखों से दूर। जलक पटल में छुपा सूर्य कब तक रह सकता है, युक्ति यवे बिना शूरवा कब तक सह सकता है, आकर समय एक थी ना कि रुकी जवानी जान, कूद पड़ी सबके सबक और उसकी पैरवी में मारा। रणभूमि में अर्जुन था जब सभा अनोखा बांधे, बड़ा भीड़ भीतर से सहसा कर्ण शिरा संसाधे, कहता हुआ प्राणियों से क्या रहा कर में फूल, अर्जुन तेरा सूर्य सभी क्षण में होता है धूल। तूने जो जो किया उसे मैं भी दिखला सकता हूँ, चाहे तो कुछ नई कलाएं भी सिखला सकता हूँ। आंख खोल कर देख कर्ण के हाथों का व्यापार, फूले सस्ता सुयश प्राप्त कर उस नर को धिक्कार। इस प्रकार के लगा दिखाने कर्ण कलाएं रण की, सभा सप्त रह गई करी रंग आंख लगी छन छन की, अद्भुत सा मोच दुर्दिक्जन का पारावार, कूद रही थी मात्र कर्ण की जलवा की टंकार। कर्ण को साधु साधु हो उठे सकल नर नारी, राजवंश के नेताओं पर बड़ी विपत अति भारी, जो भीष्म अर्जुन सभी के सब हो रहे उदास, एक सुयोधन बड़ा बोलते हुए वीर शाबाश। अर्जुन के लिए बात को फिर उसने ललकारा, अर्जुन को चुप ही रहने का उन्होंने किया इशारा, कृपाचार्य ने कहा सुनो सुनो है वीर युवक का जान, भरतवंश सौतंस पांडु की अर्जुन है संतान, क्षत्रिय है राजपुत्र है, यूं ही नहीं लड़ेगा, इस किस्से हाथापाई में ऐसे कूद पड़ेगा। अर्जुन से लड़ना हो तो मत रहो तो सभा में मौन, नाम धाम कुछ कहो, बताओ जाति हो तुम कौन? जाति हमारी जाति, कर्ण का हृदय शोक से डोला, फिर सूर्य की ओर देखो वीर क्रोध से बोला। जाति जाति रखते जिनकी पूंजी केवल पाषंड, मैं क्या जानूं जाति। जाति है ये मेरे दोनों भुजदंड, ऊपर सर पर कनक छत्र, भीतर काले के काले, शर्माते हैं नहीं जगत में जाति पूछने वाले। सूत पुत्र हूं मैं, लेकिन थे पिता पात के कौन, साहस हो तो कहो ग्लानि से रह जाओ मत मौन। मस्तक ऊंचा किए जाति का नाम लिए चलते हो, पर अधर्म में शोषण के बल से सुख में पलते हो। अधम जातियों से थर थर कांपते तुम्हारे प्राण, छल से मांग लिया करते हो अंगूठे का दान। पूछो मेरी जाति, शक्ति हो तो मेरे भुजबल से, रवि समाज दिव्य ललाट से और कवच कुंडल से। बड़ों से जो झलक रहा है मुझ में तेज प्रकाश, मेरे रोम रोम में अंकित है मेरा इतिहास। अर्जुन अगर भी क्षत्रिय है तो आगे वो आवे, अपने क्षत्रियत्व का तेज जरा मुझको भी तो दिखलावे। अभी छेन इस राजपुत्र के कर से तीर कमान, अपनी महाजाति की दूंगा मैं तुमको पहचान। कृपाचार्य ने कहा वृथा तुम क्रुद्ध हुए जात हो, साधारण सी ये बात उसे भी समझ ना पाते हो। अर्जुन से लड़े बिना होता हो अगर काज, तो अर्जित करना तुम्हें चाहिए पहले कोई राज। कर्ण रत्न हुआ तनिक मन ही मन कुछ फरमाया, सहस का अन्याय सुयोधन बढ़कर आगे आया, बोला बड़ा पाप है करना इस प्रकार अपमान, उस नर का जो दीप रहा हो सचमुच सूर्य समान। मूल जानना बड़ा कठिन है नदियों का वीरों का, धनुष छोड़कर और गोत्र होता क्या रणधीरों का। पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर शूर,
जाति जाति का शोर मचाते केवल कायर क्यों? किसने देखा नहीं कर्ण जब निकट भीड़ से आया, अनायास आतंक एक संपूर्ण सभा पे छाया। कर्ण भले ही सूत पुत्र हो अथवा शपथ जमान, मलिन मगर इसके आगे हैं सारे राजकुमार। करना क्या अपमान ठीक है इस अनमोल रतन का, मानवता की इस विभूति का, धरती के इस धन का। बिना राज्य यदि नहीं वीरता का इसको अधिकार, तो सुन ले मेरी खुली घोषणा, ये सकल संसार अंग देश का मुकुट कर्ण के मस्तक पर धरता हूँ। एक राज्य इस महावीर के हित अर्पित करता हूँ। कर्ण के सिर पर उसने अपना मुकुट उतार, पूजी रणभूमि में दुर्योधन की जय जयकार। कर्ण चकित रह गया सुयोधन की इस परम कृपा से, टूट पड़ा मारे कृतज्ञता के भर उसे बुझा से। दुर्योधन ने हृदय लगाकर कहा, बंधु ओ शांत, मेरे इस शत्रुपहार से क्यों होता उत्प्रांत? या कौन सा त्याग अनोखा दिया राज्य भी तुझको? अरे धन्य हो जाए प्राण, तू ग्रहण करे यदि मुझको। कर्ण और डर गया, हाय मुझ पर भी इतना स्नेह। वीर बंधु, हम हुए आज से एक प्राण तोते। भरी सभा के बीच आज तूने जो मान दिया है, पहले पहल जीवन में जो ठान दिया है, और इन भला होगा उससे चुका कौन सा दाम? कृपा करे दिलमान, या तेरे कोई काम। खेत खड़े हो गए कर्ण को मुदित मुक्त पुरवासी, होते ही है लोग शूरता पूजन के अभिलाषी। चाहे जो भी कहे द्वेष ईर्ष्या मिथ्या अभिमान, जनता निज हरान वीर को पर लेती पहचान। लगे लोग पूजने कर्ण को कुमकुम और कमल से, रणभूमि भर गई चतुर्दिक पुल का पुल कल से। विनयपूर्ण प्रतिबंधन में जो झुका कर्ण संशेष, जनता विकट पुकार उठी, जय महाराज अंगेश, जय महाराज अंगेश, जय महाराज अंगेश, महाराज अंगेश, महाराज अंगेश, महाराज अंगेश। तीर सा लगा हृदय में जाके, विकट क्रोध में कहा भीम ने, और नहीं कुछ आगे। की छाड़े पूछ, आज तक रहा बस यही तो काज। सूत पुत्रिये, किस तरह चला पाएगा कोई राज? दुर्योधन ने कहा, भीम झूठे बकबक करते हो, कहलाते धर्मज्ञ, देश का विश्वन में धरते हो। बड़े वंश से क्या होता है खोटे हो यदि काम। नर का गुण उज्ज्वल चरित्र है, नहीं वंश धन धाम। सचमुच ही तो कहा करने, तुम ही कौन हो बोलो? जन्मे थे किस तरह, ज्ञात हो तो ऐसे ये खोलो। अपना तू नहीं देखता जब जगत का हाल, निज आंखों से नहीं सूझता सच्चे अपना भाल। कृपाचार्य बड़े बीच में बोले, जी ये क्या है? तुम लोगों में बच्चे नहीं नाम की भी क्या कोई है? चलो चले घर को देखो, होने को आई शाम। थक गए होगे तुम सब, तुम्हें चाहिए आराम। रणभूमि से चले सभी पुरवासी बोल मनाते, कोई कर्ण पाठ का कोई धुन आपस में गाते। सबसे अलग चले अर्जुन को लिए हुए गुरुद्रोण, कहते हुए, पार्थ पहुंचा ये राहु नया फिर कौन? जन्मे नहीं जगत में अर्जुन कोई प्रतिभल तेरा, टंगा रहा है एक इसी पर ध्यान आज तक। एकलव्य से लिया मुठा, कड़ी नमुक से आ, रखा चाहता हूं निष्कंटक बेटा तेरी। मगर आज जो कुछ देखा उससे धीरज हिलता है, मुझे कर्ण में चरम वीरता का लक्षण मिलता है। बढ़ता गया अगर निष्कंटक ये उद्भट बाल, अर्जुन तेरे लिए कभी वो हो सकता है काम। सोच रहा हूं क्या उपाय मैं इसके साथ करूंगा, इस प्रचंडतम धूमकेतु का कैसे तेज हरूंगा। शिष्य बनाऊंगा न कर्ण को, ये निश्चित है बात। रखना ध्यान विकट प्रतिभट का, पर तू भी हेता। रणभूमि से लिए कर्ण को गौरव शंख बजाते, चले झूमते हुए खुशी में गाते मौज मनाते। कंचन के युग शैल शिखर संसुगठित सुगढ़ सुवन, कल बाही दे चले परस्पर दुर्योधन और कर्ण। बड़ी तृप्ति के साथ सूर्य शीतल अस्ताचल पर से, झूम रहे थे अंगपुत्र का स्मित सुकोमल कर से। आज न था प्रिय उन्हें दिवस का समय सिद्ध अवसान, विरम गया क्षण एक क्षितिज पर गति को छोड़ विमान। और हाय रनिवास चला वापस जब राजभवन को, सबके पीछे चली एक विकला मसोसती मन को। उजड़ गए हो स्वप्न के जैसे, हार गई हो दाव, नहीं उठाए भी उठ पाते
गई, गंध से वायु अभी परमाती, भीनी भीनी महक प्राण में मादकता पहुंचाती। धूप धूम चर्चित लगते हैं, तरुके शाम छदन कैसे, झपक रहे हो शिशु के अंशित गजरारे लोचन जैसे। बैठे हुए सुखद आतप में मृगरो मंथन करते हैं, वन के जीव विवर से बाहर हो विशब्द विचरते हैं। सूख रहे जीवन रसाल पर, नन्ही झुकी टहनियों पर, नीचे बिखरे हुए पड़े हैं इंगुत से चिकने पत्थर। अजिंदर पालाश कमंडल, एक ओर पक्के साधन, एक ओर है टंगे धनुष तुणी तीर बरछे भीषण। चमक रहा त्रिकुटी द्वार पर एक परशु आभाशाली, लोह दंड पर जड़ित पराहो मानो अर्ध अंशुमाली। श्रद्धा बढ़ती अजिंदर पर परशु देख मन डरता है। युद्ध शिविर या तपोभूमि है समझ नहीं कुछ पड़ता है। हवन कुंड जिसका ये, उसके ही क्या है ये धनुष कुठार। जिस मुनि की स्त्रुवा उसी की कैसे हो सकती तलवार। आई है वीरता तपोवन में क्या पुण्य कमाने को, या संन्यास साधना में है अपने देही शक्ति जगाने को। मन ने तन का सिद्धांत अथवा शास्त्रों में पाया है, या वीर कोई योगी से युक्ति सीखने आया है। पुरुष और तप ये दोनों वीरों के होते श्रृंगार। क्लीव नहीं तो तप ही कर सकता, ना ही उठा सकता तलवार। तप से मनुष्य दिव्य बनता है, सठ विकार से लड़ता है। धन की समर भूमि में लेकिन काम खड़ग ही करता है। किंतु कौन तपोनिष्ठ है यहाँ धनुष धरने वाला, एक साथ जगह अग्नि और 80 की पूजा करने वाला। कहता है इतिहास जगत में हुआ एक ही नर ऐसा, युद्ध में कुटिल काल सब क्रोधी, तप में महासूर्य जैसा। मुख में वेद, पीठ पर तरकश, कर में कुठार में बल। शाह और शन दोनों ही थे जिस महर्षि के संबल। ये कुटी है उसी महामुनि परशुराम बलशाली की, भृगु के परम पुनीत वंशधर, प्रति वीर प्रणपाली की। वही कर्ण की जांघों पर अपना मस्तक धरकर सोए है तरुवर के नीचे आश्रम से किंचित हटकर। पत्तों से छन छन कर मीठी धूप माघ की आती है, बढ़ती मुनि की थकी देह पर और थकान मिटाती है। कर्ण मुग्ध हो भक्ति भाव में मग्न हुआ सा जाता है, कभी जटा पर हाथ फेरता पीठ कभी सहलाता है। चढ़े नहीं चीटियां बदन पर, पड़े नहीं तृणपात कहीं। कर्ण सजग है उचट जाए गुरुवर की कच्ची नींद नहीं, गुरुवर की कच्ची नींद नहीं। गुरु को लिए कर्ण चिंतन में था जब मग्न अचल बैठा, तभी एक विषकीट कहीं से आसन के नीचे बैठा। वज्रदंश वो लगा कर्ण के उर को कुतर कुतर खाने, और बनाकर छिद्र मांस में मंद मंद भीतर जाने। कर्ण विकल हो उठा दुष्ट भौरे पर हाथ धरे कैसे, बिना हिलाए अंग कीट को किसी तरह पकड़े कैसे। पर भीतर उस धसे कीट तक हाथ नहीं जा सकता था, बिना उठाए पांव शत्रु को कर्ण नहीं पा सकता था। किंतु पांव के हिलते ही गुरुवर की नींद उछट जाती। सहम गई यह सोच कर्ण की भक्ति पूर्ण विवल छाती। सोचा उसने अतः कीट ये पिए रक्त पीने दूंगा, गुरु की कच्ची नींद तोड़ने का पर पाप नहीं लूंगा। बैठा रहा अचल आसन से कर्ण बहुत मन को मारे, आह निकाले बिना शिलासी सहनशीलता को धारे। किंतु लहू की गर्म धार जो सहसा आन लगी तन में, परशुराम जग पड़े रक्त को देख हुए विस्मित मन में। कर्ण झपट कर उठा इंगितों में गुरु से आज्ञा लेकर, बाहर किया कीट को उसने शक में से उंगली देकर। शिव शिव, तूने ये की मूर्ता बड़ी सहता रहा अचल, जाने कब से ऐसी वेदना करी। नहीं यदि पीड़ा मुझको, महाराज क्या कर सकता है ये छोटा कीड़ा मुझको। मैंने सोचा हिला डुला तो रथा अब जब जाएंगे, क्षण भर को विश्राम मिला जो नाहक उसे गवाएंगे। निश्चल बैठा रहा सोचे कि स्वयं उठ जाएगा, छोटा सा ये जीव मुझे कितनी पीड़ा पहुंचाएगा। मगर ये तो धंसता ही गया, मुझे हैरान किया।
लज्जित हूँ इसलिए कि सब कुछ स्वयं आपने देख लिया। परशुराम गंभीर हो गए, सोच न जाने क्या मन में, फिर सहसा क्रोधाग्नि भयानक प्रवत उठी उनके तन में, दांत बीच आंखें तरेड़ कर बोले, कौन छली है तू? ब्राह्मण है या और किसी अभिजन का पुत्र बलि है तू? सहनशीलता को अपनाकर ब्राह्मण कभी ना जीता है, किसी लक्ष्य के लिए नहीं अपमान हलाहल पीता है। सह सकता जो कठिन वेदना, पी सकता अपमान वही, बुद्धि चलाती जिसे तेज का कर सकता बलिदान वही। तेज पुंज ब्राह्मण तिल तिल कर जले, नहीं ये हो सकता। किसी दशा में भी स्वभाव अपना वो कैसे खो सकता? कसक भोगता हुआ विप्र निश्चल कैसे रह सकता है? इस प्रकार की चुभन वेदना क्षत्रिय ही सह सकता है। तू अवश्य क्षत्रिय है पापी, पता ना तो फल पाएगा, परशुराम के कठिन शाप से अभी भस्म हो जाएगा। क्षमा क्षमा है देव दया में, सूत पुत्र मैं शूद्र कर्ण हूँ, करुणा का अभिलाषी हूँ, पर जो भी हूँ देव आपका अनुचरण ते वासी हूँ। छली नहीं मैं हाय, किंतु छल का ही तो यह काम हुआ। आया था विद्या संचय को, किंतु व्यर्थ बदनाम हुआ। बड़ा लोभ था बनु शिष्य में कार्तवीर के चेता का, तब वो दीप्त शूरमा विश्व के नूतन धर्म प्रणेता का। पर मुझे शंका थी, सत्य का यदि पता पा जाएंगे महाराज मुझ सूत पुत्र को कुछ भी नहीं सिखाएंगे। बता सका मैं नहीं प्रभु इसी से जाति अपनी छोटी, करे देव विश्वास भावना और न थी कोई खोटी। पर इतने से मैं भी हाय लज्जा से कड़ा सा जाता हूँ, मारे बिना ही हृदय में अपने आप मरा सा जाता हूँ। छल से पाना मान जगत में किलबिश है, मल ही तो है, ऊंचा बना आपके आगे सचमुच ये छल ही तो है। पाता था सम्मान आज तक दानी व्रती बलि होकर, अब जाऊंगा कहां स्वयं गुरु के सामने छली होकर। करे भस्मी मुझे देव, प्रस्तुत है नतमस्तक मेरा, एक कसक रह गई नहीं पूरा जीवन का व्रत मेरा। गुरु की कृपा शाप से चलकर अभी भस्म हो जाऊंगा, पर मदान अर्जुन का मस्तक देव कहां मैं पाऊंगा। ये तृष्णा ये विजय कामना मुझे छोड़ क्या पाएगी। प्रभु अत्यंत वासना मरे पर भी मुझको भरमाएगी। दुर्योधन की हार देवता कैसे सहन करूंगा मैं। अभय देख अर्जुन को मरकर भी तो रोज मरूंगा मैं। परशुराम का शिष्य कर्ण पर जीवन दान न मांगेगा, बड़ी शांति के साथ चरणों को पकड़ प्राण निधि त्यागेगा। प्रस्तुत हूं दे शाप, पर अंतिम सुख तो ये पाने दे। इन्हीं पाद पद्मों के ऊपर मुझको प्राण गंवाने दे, मुझको प्राण गंवाने दे। लिपट गया गुरु के चरणों से विकल कर्ण इतना कहकर, दो कणिकाएं गिरी अश्रु की गुरु की आंखों से बहकर। भाई कर्ण, तू ही प्रतिभट अर्जुन का नामी है, निश्चल सका घाट राष्ट्रों का विश्व विजय का कामी है। अब समझा किस लिए रात दिन तू वैसा श्रम करता था, मेरे शब्द शब्द को मन में क्यों सीपी सा धरता था। देखे अगणित शिष्य द्रोण को भी कर्तव्य कुछ सिखलाया, और तुझसा जिज्ञासु आज तक कभी नहीं मैंने पाया। तूने जीत लिया था मुझको निज पवित्रता के बल से, क्या था पता लूटने आया है कोई मुझको छल से। किसी और पर नहीं किया वैसा स्नेह में करता था, सोने पर भी धनुर्वेद का ज्ञान कान में भरता था। नहीं किया कार्पण्य, दिया जो कुछ था मेरे पास रतन, तुझ में निज को सौंप शांत हो अभी अभी प्रमुदित था मन। पापी बोल अभी भी मुख से, तू न सूत रथ चालक है, परशुराम का शिष्य विक्रमी विप्रवंश का बालक है। सूत वंश में मिला सूर्य सा, कैसे तेज प्रबल तुझको, किसने लाकर दिए कहां से कवच और कुंडल तुझको। सुत्सा रखा जिसे उसे कैसे कठोरों मारूं मैं, जलते हुए क्रोध की ज्वाला लेकिन कहां उतारूं मैं। दिया था जिसको आंखों का पानी, करना होगा ग्रहण अनल उसी को है गुरु ज्ञानी। बरसाइए अनल आंखों से, सिर पर उसे संभालूंगा, दंड भोग जलकर बुरी सत्तम जल का पाप छुड़ा लूंगा। कर्ण, तू भेद नहीं मुझको ऐसे, तुझे पता क्या सता रहा है मुझको असमंजस कैसे। पर तूने छल किया, दंड उसका अवश्य ही पाएगा। परशुराम का क्रोध भगाना निश्चल कभी ना जाएगा। मान लिया था पुत्र, इसी से प्राण दान तो देता हूं, पर
कर अपनी विद्या का अंतिम चरम दे छड़ लेता हूँ। सिखलाया ब्रह्मास्त्र तुझे जो काम नहीं वो आएगा, है ये मेरा श्राप, समय पर उसे भूल तू जाएगा। हाय, किया ये क्या गुरुवर, दिया शाप अत्यंत निदारुण। वर्षों की साधना साथ भी प्राण नहीं क्यों ले लेते हैं? अब किस सुख के लिए मुझे धरती पर जीने देते हैं? कौन? ये शाप अटल है, सहन करो। जो कुछ मैंने कहा उसे सिर पर ले सादर वहन करो। इस महेंद्रगिरी पर तुमने कुछ थोड़ा नहीं कमाया है। मेरा संचित निखिल ज्ञान तूने मुझसे ही पाया है। रहा नहीं ब्रह्मास्त्र एक, इससे क्या आता जाता है? एक शस्त्र बल से न वीर कोई सब दिन कहलाता है। नई कला नूतन रचनाएं, नई सूझ नूतन साधन, नए भाव नूतन उमंग से वीर बने रहते नूतन। तुम तो स्वयं दीप्त पौरुष हो, कवच और कुंडलधारी। इनके रहते तुम्हें जीत पाएगा कौन सुभट भारी? अच्छा लो वर भी कि विश्व में तुम महान कहलाओगे। भारत का इतिहास कीर्ति से और धवल कर जाओगे। जाओ लो विदा बस, कुछ कड़ा करो अपने मन को। रहने देते नहीं यहाँ पर हम अभिशप्त किसी जन को। छीनना पड़ा मुझी को दिया हुआ अपना ही धन। सोच सोच ये बहुत विकल हो रहा, नहीं जाने क्यों मन। व्रत का पर निर्वाह कभी ऐसे भी करना होता है। इस कर से जो दिया उसे उस कर से हरना होता है। अब जाओ तुम कहीं, कृपा करके मुझको निसंग करो। देखो मत यो सजल दृष्टि से, व्रत मेरा मत भंग करो। बुद्धि कहती ठीक था जो कुछ किया, परंतु हृदय मुझसे कर विद्रोह तुम्हारी मना रहा जाने क्यों जय। अनायास गुणशील तुम्हारे मन में उगते आते हैं। भीतर किसी अश्रु गंगा में मुझे बोर नहलाते हैं। जाओ जाओ तुम कहीं, मुझको बिल्कुल असंग हो जाने दो। बैठ किसी एकांत कुंज में मन को स्वस्थ बनाने दो। भय है तुम्हें निराश देखकर छाती कहीं न फट जाए। फिरा न लूं अभिशाप पिघल कर, वाणी नहीं उलट जाए, वाणी नहीं उलट जाए। इस प्रकार के परशुराम ने फिरा लिया आनंद अपना। जहां मिला था वही कर्ण का बिखर गया प्यारा सपना। छूकर उनका चरण कर्ण ने अर्ध अश्रु का दान किया और उन्हें जी भर निहार कर मंद मंद प्रस्थान किया। परशुधर के चरणों की धूली लेकर उन्हें अपने हृदय की भक्ति भावना देकर निराशा से विकल टूटा हुआ सा किस गिरी शृंग से छूटा हुआ सा चला खोया हुआ सा कर्ण मन में कि जैसे चांद चलता हो गहन में। चला खोया हुआ सा कर्ण मन में कि जैसे चांद चलता हो गहन में। जब आती है कायर को ही कहलाती है। सूरमा नहीं है विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज होते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुख से कभी ना उफ कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं। जो आ पड़ना सब सहते हैं, दुखों निरत नित रहते हैं। शूलों का मूल नशाने को बढ़कर विपत्ति पर छाने को है कौन विघ्न ऐसा जग में दिख सके वीर नर के मग में। खेलता है जब नर पर्वत
वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अद्वितीय नेता कौन हुआ, धर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, रहकर विघ्नों में नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोड़ते हैं पल पल। सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं, हमें जगाकर ही। वाटिका और नव एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा अंधड़ आता बखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड। वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में शाल न मिलते हैं। कंकरियां जिनकी से सुगर छाया देता केवल नंबर, विपदाएं दूध पिलाती हैं, रोनी आंधियां सुनाती हैं। जो लाक्षागृह में जलते हैं, वे ही शूरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छाजा, मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे। तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। पानी पत्थर का दबाए कुछ और, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। व्यक्ति की राय बताने को, सबको सुमार पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेश लाए। वो न्याय अगर तो आधा दो, उसमें भी यदि कोई बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर हंसी न उठाएंगे। दुर्योधन को भी दे न सका आशीष, समाज भी ले न सका, उनके हरि को बांधने चला, साथ साथ ले चला। प्रकाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, भगवान कुपित होकर बोले, तीर पड़ाकर साध मुझे, हाँ दुर्योधन बांध मुझे। गगन मुझ में लय है, ये पवन मुझ में लय है, उसमें विलीन झंकार सकल, उसमें लय है संसार सकल। अमृत फूलता है मुझ में, संहार झूलता है मुझ में। या चल मेरा दीप्तमान भूमंडल बख्शिश स्थल विशाल, उस प्रतिबंध को घेरे हैं, मेरे पग मेरे हैं। दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकल, सब है मेरे मुख के अंदर। हो तो दृश्य कांड दे, उसमें सारा ब्रह्मांड दे, गणपति दर्शन अक्षर, हर मनुष्य सुर जाति मन, कोटि सूर्य शतकोटि चंद्र, कोटि सरित सिंधु, कोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, कोटि विष्णु गणपति गणेश, कोटि रुद्र कोटि काल, कोटि संचार लोकपाल। तीर पड़ाकर साध इन्हें, हाँ दुर्योधन बांध इन्हें। तन पाताल दे, और अनागत काल दे, जगत का आदि सुगंध, महाभारत का रण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल दे, पत्थर नीचे पाताल दे, मुट्ठी में तीनों काल दे, मेरा स्वरूप विकराल दे। सब जन मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। चिंता से करती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन पवन, बढ़ जाती मेरी दृष्टि इधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जब ही मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने तुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, तुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। छूने को साध न सकता है, वो मुझे बांध कब सकता है। वचन नहीं तूने माना, मृत्यु का मूल्य न पहचाना, खुले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं, अब रण होगा, जीवन जया की मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकट, बरसेगी ऊपर पहली पकड़, शेषनाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, मार बूंद से छूटेंगे, शिकार सुन लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के छूटेंगे। आखिर तू भूषा ही होगा, हिंसा का बरदाई होगा। थी सभा संग सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े, केवल 2 नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे, जय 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 जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर सकुचाया सा, अबला चकित फरमाया सा, बड़े प्रेम से कथन कर ले चले उसे अपने रथ पर। चला परस्पर बात चली, संगत की टेढ़ी घात चली, सीधे हो हरि ने कहा, हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। दुष्यंत कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण
केवल सारी धरती की मरण की है। हे वीर, तुम ही बोलो अका, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वो भी कौरव को भारी है, मति गई मूड की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्षण विषण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। बात तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू साथ न उसका छोड़ेगा, वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या घटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्षिका प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माता स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्मादित्य चंवल डराएगा। पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुबह होगा, आनंद चमत्कृत जब होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती थोली न समाएगी। गुरु राज्य समर्पण करता हूं, साम्राज्य समर्पण करता हूं। यश मुकुट मान सिंहासन ले, पर एक भीख मुझको दे दे। कौरव का तजरन रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। बड़ी ये माया है जो कुछ आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूं ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन का धरता हूं, उन्मन ये सोचा करता हूं, कैसी होगी वो मां कराल। निज तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धराती है, अथवा जीवित अपनाती है। सेवती मांस तस तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का उधर पिलाती है। खिलाती उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वो नारी नहीं। कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ भी कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस मां ने मेरा किया जनन। वो नारी नहीं कुल पाली थी, सर्पिनी परम बिखराली थी। पत्थर समान उसका ही ये था, सुस्ते समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश मिटा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। मां का पैर भी ना पिया मैंने, उल्टा विषाद लिया मैंने। वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भाव मुझ पर तनी रही। कन्या वो रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, क्या शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वो पाप अभी भी है मुझ में, वो शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वो डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। मैं हुआ धनुर्धर नामी, सब लोग हुए हिज्जे कामी। पर ऐसा भी था एक समय, सारा समाज निष्ठुर मिल गए। किंचित ऐसे दर्शाता था, विश्व व्यंग्य सदा बरसाता था। उस समय सुंख लगा करके, अंजल के तले छिपा करके, चुम्बन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में सुनिए। धूलो
धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका इसने पाबड़ा हुआ? किसने मुझको सम्मान दिया, निपटा दे महिमावान किया? अपना विकास अद्भुत देख, सारे समाज को क्षुब्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन, निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा सारा सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मां का कर्म किया, पर कहते हैं जिसे असल जीवन देने आया वो दुर्योधन, वो नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, जशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या कहना किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। हरली कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य ये सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा केशव, मैं उसे कभी ना छोड़ूंगा। सच है मेरी है आंसू से, मुझ पर अटूट विश्वास उसे, हाँ सच है मेरे ही बल से ठाना है उसने ये महासमर। पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रहसा सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तब उसे भाग्य दे जाऊंगा, काहे कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तन, किसको होगा इसका प्रतियोग? संसार मुझे धिक्कारेगा, वो मन में यही विचारेगा, फिर गया तुरंत जब राज मिला, ये खान बड़ा पापी निकला। पर मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक, सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही, चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई कहीं भी न चूकेगा, सारा जग मुझ पे थूकेगा। जब योग शील दान तप मेरे होंगे मिट्टी समान, तो भी लालची कहूंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। मुझसे जो मनुष्य होते हैं, कंचन पर कभी न सोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। प्रासादों के कंकाल शिखर होते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है, बसता वो कहीं पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में। मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षी राज, सिर पर ना चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता ना किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपाश काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय कहलाता है, रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें खड़कती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं या कि समझ में तू मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब देर नहीं कीजिए केशव, धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत थम जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी ये जन्म कथा गोपन ना कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो उसे दबा दिए, वो इसे जाने दे जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे, साम्राज्य कभी ना खुद लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुखों से न कभी कोई छूट पाएंगे। अच्छा, अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, क्षण से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश बिहरे नभ में, भूतल में दिव्य प्रकाश। हे वीर शत बार धन्य, तुझसा ना कोई मित्र अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है तू भूषण महान।
हारी हुई पांडव चमू में हंस रहे भगवान से, पर जीत कर भी कर्ण के हारे हुए से प्राण थे। क्या सत्य ही जय के लिए केवल नहीं बल चाहिए, कुछ बुद्धि का भी घात, कुछ छल छद्म कौशल चाहिए। क्या भाग्य का आघात है, कैसी अनोखी बात है। मोती छिपे आते किसी के आंसुओं के तार में, हंसता कहीं अभिशाप ही आनंद के उच्चार में। है ये कर्ण की जीवन कथा, भाग्य नियति की है प्रथा। मुसीबत को नहीं जो झेल सकता, निराशा से नहीं जो खेल सकता, वो पुरुष ही क्या जो श्रृंखला को तोड़ करके चले आगे ही जो जोर करके। हो चुका है, दुख का उच्चवाणी हो चुका है। प्रकृति में कौन वो उत्साह खोजे, सितारों के हृदय में राख खोजे। विभा नर को नहीं भरमाएगी ये, मनस्वी को कहाँ ले जाएगी ये। कभी मिलता नहीं आराम इसको, अछेड़ो है आने को काम इसको। महाभारत वहीं पर चल रहा है, भुवन का भाग्य में चल रहा है। मनुष्य ललकारता फिरता मनुष्य को, मनुष्य ही मारता फिरता मनुष्य को। पुरुष की बुद्धि गौरव खो चुकी है, सहेली सर्पणी की हो चुकी है। न छोड़ेगी किसी अकर्म को वो, निगल ही जाएगी सद्धर्म को वो। बड़े अभिमन्यु अथवा भीष्म टूटे, पिता के प्राण खुद के साथ छूटे। मुझे घनघोर हाहाकार जग में, बड़े वैधव्य की चित्कार जग में। मगर पत्थर हुआ मानव हृदय, भगत को खोजता अपनी विजय। कहीं ऊपर से पाएगा वो, भगत के धरती में भी जाएगा वो। बड़े सबको लिए पांडव पतन में, गिरे जिस रोज द्रोणाचार्य रण में। बड़े धर्मिष्ठ भावुक और बोले, युधिष्ठिर जीत के ही झूठ बोले। नहीं तोड़े बहुत का भेद मानो, पूरे साधन हुए तो सत्य जानो। गलेंगे बर्फ में मन भी नयन भी, अंगूठा ही नहीं संपूर्ण तन भी। नमन उनको गए जो स्वर्ग मरकर, कहन की शत्रु को निज को अमर कर। कहीं अवसर अधिक दुख नहीं लिखा है, हुआ राधे नायक सैन्य का है। जगा लो वो निराशा छोड़ करके, दुधा का जाल जीना तोड़ करके। ज्योति के आधार जड़ हो, चरम आलोक मेरा भी उदय हो। बहुत खुदवा चुकी अब आग फूटे, किरण सारी सिमट कर आग छूटे। छिपे हो देवता अंगार जो भी, दबे हो प्राण में हुंकार जो भी। उन्हें पूजित करो, आकार तो है मुझे मेरा ज्वलित श्रृंगार तो है। पवन का वेग दो, तुझे आनंद दो विकर्तन। आज अपना तेज बल दो, जगी बलिदान की पावन शिखाओ। सबर में आज कुछ कर्तव्य दिखाओ, नहीं शर ही सखा सत्कर्म भी हो। धनुष पर आज मेरा धर्म भी हो, बचे भूडोल प्राणों के महल में। समर डूबे हमारे बाहुबल में, गगन से वज्र की बौछार छूटे। कीनों की तार से झंकार छूटे, चले क्लेश पारावार डोले। अरण्य अपनी पुरी का द्वार खोले, समर में ध्वंस फटने जा रहा है। मणिमंडल उलटने जा रहा है, अनूठा कांड का नाच होगा। जगत को काल दर्शनाज होगा, लड़ाई का भीम नर्तनाज होगा। विद्य व्यापी विवर्तनाज होगा, विषय छोड़ जब प्रकट चलेगा। नहीं गोविंद का भी बच चलेगा, गिरेगा पाठ का सिर छल धर से। जय गुरुराज लौटेगा समर से। बड़ा आनंद दूर में छा रहा है, लहू में ज्वार
तो उठे गरज क्रोधांधकार, बल उठे रोर कर पट है कंबू, उलसित वीर कर उठे हुहु, उछल सागर सा चला गण को लिए चुप सैनिक समूह। देशाधर्ष की चक्र और दस्तावर का वही तो पार, कंकाल धर्मपुर की भीषण दुर्मत रणदूरों की पुकार। खलबला उठा ऊपर खगोल कर, बला उठा पृथ्वी के तल, संसर कर उड़ने लगे विषम, झंझना उठी असिया छनछन। बालों चितरंगा अमृत मोक्ष सा लहर उठा संघर्ष समुद्रिया बहन वंश की लपट लगा नाचने समर में स्वयं रुद्र। है कहा इंद्र देखे कितना प्रज्वलित नृत्यजन होता है, सुरपति से छले हुए लंका कैसा प्रचंड रण होता है। अंगार वृष्टिपात तक उठे जिस तरह शुष्क कानन का तृण, सकता न रोक शस्त्री की गति कुंजित जैसे नवनीत मसरण। यम के समक्ष जिस तरह नहीं चल पाता बद्ध मनुष्य का वश, हो गई पांडवों की सेना क्यों ही बाणों से विद्ध विवश। कांटा हुआ रणविपिन शुक्ल राधे, गरजता था शंशन, सुन रात की तमाम शत्रु का व्यूह नरसता था शंशन। हर की सेना को विकल देख बढ़ चला और कुछ समुद्र कुछ और समुद्र प्रेरित होकर उड़ा बुझ का सागर था। शल्य देखो कि आज क्या करता हूँ, किस तरह कौन से कृष्ण दोनों को ही जीवित पकड़ता हूँ। बस आज शाम तक यही सुयोधन का जय तिलक सजा करके हम लौटेंगे दुंदुभी अवश्य, जय की रणवीर बजा करके। आप ये बंद करो, हिम्मत है तो लोग करो समर, बल है तो अपना धनुष धरो। वो देखो वहां नई ध्वजा दूर से दिखाई पड़ती है, पार के महारथ की घर घर आवाज सुनाई पड़ती है। क्या वेगवान है देख, विद्युत शर्माई जाती है, आगे सेना छट रही, गदा पीछे छाई जाती है। राधे काल ये पहुंच गया, सहायक संधान दूर करो। हे विकल सदा जिसके हित में, लालसा समर की पूर्ण करो। आज तो देख उछल उमंग पूरी तुर पारावार हुआ, गंभोरी नाद कर गण कुपित अंतर सा भीमाकार हुआ। धीरे की सेतु पर हम दोनों का निर्माण किया, जिसलिए प्रकृति के अनंत तत्व का हम दोनों ने पान किया। जिस दिन के लिए किए आए हम दोनों वीर अथक साधन, आ गया भाग्य से जन्म जन्मों का निर्धारित भूषण। आओ हम दोनों विषिक वही पूजित हो, जय जयकार करे, मन मच्छेदन से एक दूसरे का जीव भर कर सत्कार करे। मगर सावधान, इस मिलन बिंदु से अलग नहीं होना होगा। हम दोनों में से आज किसी एक को यहीं सोना होगा। हो गया बड़ा अधिकार, आज निर्णय हमें देना है, अपना या कि शत्रु का मस्तक काट कर यहीं धर देना है। तारिका देखे धर्म पाप का भय पुकार अधिकार जिंदे। सारथी पुत्र, या तूने सत्य योग निश्चय और कौन रहेगा यहाँ, यह भी बता देता हूँ। तट पर से तेरा शीश मूल अभी हटा देता हूँ। ये कह अर्जुन ने काल काल तक धनुष बाण संधान किया, अपने जानते विपक्षी को अति उसने अनुमान किया। पर कर्ण जेल वो महाभिषेक कर उठा काल सा अट्टहास, रण के सारे सर डूब गए, छा गया अंधेरे से दिशाकाश। शाबाश वीर अर्जुन, ये खूब गहन सत्कार रहा, पर बुरा न मानो अगर आनकर मुझ पर वो बेकार रहा। मत कवच और कुंडल विहीन इस तन को मृदुल कमल समझो, साधना तीव्र बख्शर की अब भी दुर्वेद दशा समझो। अब लो मेरा ये उपहार, यही यमलोक तुम्हें पहुंचाएगा। जीवन का सारा स्वाद तुम्हें बस इसी बार मिल जाएगा। इस प्रकार राधे अधर को दबा रोदता में भरकर हुंकार उठा, घातिका शक्ति की विनाश राशन भर करके। समले जब तक भगवान न जाए इधर उधर किंचित चंदन, तब तक अपने ही विकल उच्छित हो गया प्रधान अंदर। तारिका देखे समर शौर्य संघर्ष में हाहाकार हुआ, सब लगे पूछने अरे पाप का क्या सचमुच संहार हुआ। पर नहीं मरण का तट छूकर हो उठा अजित अर्जुन प्रबल, क्रोधान गरज कर लगा कर्ण के साथ मचाने द्वैत युद्ध। रावण से गरज गरज दोनों करते थे प्रतिपल पर प्रहार, त्रिपुरा मध्य संतुलित खड़ी लेकिन दोनों की जीत हार। चल रहा महाभारत का रंग, चल रहा दरिद्री का स्वाद, पर कुरुक्षेत्र में खेल रही नर के भीतर की कुटिल आग। वादियों गजों की लोथों में गिर रहे मनुष्य के चिन्ह, बहरा चतुष्पद और विकट का रुधिर मिश्रो एक संग। गद्वर गहरे सूदर बूदर से लिए रक्त रंजित शरीर, ये जूझ रहे कौरते गण, छलछल करते गर्जन गंभीर। दोनों रंग कुशल धनुर्धर नर, दोनों संबल दोनों समर्थ, दोनों पर दोनों की ये मोक्ति
आती हुई जिधर भी जाती थी, अपने पीछे दौड़ते हुए वो आज कर्ण को पाती थी। रह गई किसी के भी मन में जय की किंचित भी नहीं आस, आखिर बोले भगवान सभी को देख व्यग्र व्याकुल हताश। अर्जुन देखो किस तरह कर्ण सारी सेना पर टूट रहा, किस तरह पांडवों का परुष होकर अशंग को लूट रहा। देखो जिस तरफ उधर उसके ही प्राण दिखाई पड़ते हैं, और जिधर सुनो केवल उसके हुंकार सुनाई पड़ते हैं। इस पुरुष सिंह का समर देख मेरे तो हुए निहाल में, कुछ बुरा न मानो कहता हूँ मैं आज एक चिरकूट वचन, कर्ण के साथ तेरा बल भी मैं खूब जानता आया हूँ, मन ही मन तुझसे बड़ा वीर पर इसे मानता आया हूँ। यही सोचता हूँ मन में, अभी तो कोई जीत है इस अतुल धनुर्धर को रण में। मैं चक्र सुदर्शन धरूं और गांडीव, अगर तू जानेगा तब भी शायद ही आज कर्ण आतंक हमारा कर रहा काल था घोर समर, जगा अनंत विश्वास लिए मैं घूम रहा निर्भय जाने भीतर के दिव्य प्रकाश लिए। जब देखो तब आंख गड़ी सामने किसी अरिजन पर है, भूल ही गया है एक शीश इसके अपने भी तन पर है। अर्जुन तुम भी अपने समस्त विक्रम बल का आह्वान करो, अर्जित असंग विद्याओं का सजग हृदय में ध्यान करो। जो भी हो तुम में तेज चरम पर उसे खींच लाना होगा, तैयार रहो कुछ चमत्कार तुमको भी दिखलाना होगा। त्रिपुर पश्चिम की ओर ढले देखते हुए संग्राम घोर, प्रजा सहसा राधे न जाने इस वचन सुख में विभोर। सामने प्रकट हो प्रलय, हाथ तुझको मैं राह बनाऊंगा, जाना है तो तेरे भीतर संघार मचाता जाऊंगा। क्या धमकाता है कार? अरे आजा, तुझको समाप्त करूं, मुट्ठी में बंद करूं, छुट्टी पाऊं, निज को स्वच्छंद करूं, और चले आयाओं को तेज करो, ले चलो आकर शीघ्र वहां, गोविंद पाठ के साथ चुन के डटे हो सारे वीर जहां, संघार के दखा जहां अपनी पैतरी बजाता हो, भीषण गर्दन में जहां रो तांडव का डूबा जाता हो, ले चलो जहां फट रहा गयो मच रहा जहां पर घमासान, संघार धंस के बीच बैठ छोड़ना मुझे आज प्राण। समझ में शल्य की कुछ भी न आया, अयो को जोर से उसने भगाया, निकट भगवान के रथ आन पहुंचा, अगम अज्ञात का पद आन पहुंचा। अगम की राह अगर सचमुच अगम है, अगम अहिरी नहीं का कार्यक्रम है, न जाने न्याय भी पहचानती है, विविधता ही की केवल जानती है। रहा जीवित सदा शुभ धर्म जिसका, चमकता सूर्य सा था कर्म जिसका, अबाधित दान का आधार था जो, मैत्री का अतुल श्रृंगार था जो, शुदा जागी उसी की हाय भूको, कहे क्या मेदिनी मानव प्रसू को, रुद्र के पंख में रथ को जकड़कर, गई वो बैठ चक्के को पकड़कर। लगाया जोर अश्वों ने न थोड़ा, नहीं लेकिन महीने चक्र छोड़ा, वृथा साधन हुए सब सारथी के, कहा लाचार हो उसने रथी से। बड़ी राधे अद्भुत बात है ये, किसी दुशक्ति का ही घात है ये। जरा सी कीच में स्यंदन फंसा है, मगर रथचक्र कुछ ऐसा फंसा है, निकाले से निकलता ही नहीं है, हमारा जोर चलता ही नहीं है। जरा तुम भी इसे झकझोर देखो, लगा अपनी भुजा का जोर देखो। हाँ, सत्य ही सारे भुवन में विलक्षण बात मेरे ही लिए है, नियति की घात मेरे ही लिए है, मगर भेद की किस्मत ही फंसे जब, धरा ही कर्ण का स्यंदन रसे जब, सिवा राधे के पौरुष प्रबल से, निकाले कौन उसको बाहुबल से। उतरकर कर्ण स्यंदन से उतरकर, हरे रथचक्र को कुछ बीच बढ़कर, लगा ऊपर उठाने जोर करके, कभी सीधा कभी झकझोर करके, वही डोली चली नागार गोला, न जाके जोर से संसार डोला, न डोला किंतु जो चक्का फंसा था, चला वो जा रहा नीचे धंसा था। विपद में कर्ण को यूं ग्रस्त पाकर, शरासन ही अस्त व्यस्त पाकर, जगाकर बात को भगवान बोले। खड़ा है देखता क्या मौन बोले, शरा संतान बस अवसर यही है, घड़ी फिर और मिलने को नहीं है, विषय कोई कले के पार कर दे, अभी ही शत्रु का संहार कर दे। अनुचित किंतु क्या यह कर्म होगा? मलिन नहीं इससे क्या धर्म होगा? वृथा जानता है, अभी तू धर्म को क्या जानता है? कहूं जो पाल उसको धर्म है ये, हनन कर शत्रु का सत्कर्म है ये, क्रिया को छोड़ चिंतन में फंसेगा, उलट कर काल तुझको ही ग्रसेगा।
क्यों पार्थ काला हार होता, भला क्यों पार्थ काला हार होता, वृथा क्यों चिंतना का भार ढोता, वृथा क्यों चिंतना का भार ढोता, सभी दायित्व हरि पर डाल करके, सभी दायित्व हरि पर डाल करके, मिली जो सृष्टि उसको पाल करके, मिली जो सृष्टि उसको पाल करके, लगा राधे को शर मारने वो, लगा राधे को शर मारने वो, विपद में शत्रु को संहारने वो, विपद में शत्रु को संहारने वो, शरों से वेदने तन को बदन को, शरों से वेदने तन को बदन को, दिखाने वीरता निशस्त्र जग को, दिखाने वीरता निशस्त्र जग को, विषिक संधान में अर्जुन निरत था, विषिक संधान में अर्जुन निरत था, खड़ा राधे अनी संबल विरत था, खड़ा राधे अनी संबल विरत था, खड़े निर्वाक सब जन देखते थे, खड़े निर्वाक सब जन देखते थे, अनोखे धर्म कारण देखते थे, अनोखे धर्म कारण देखते थे, नहीं जब पार्थ को देखा सुधरते, नहीं जब पार्थ को देखा सुधरते, हृदय में धर्म का टूक ध्यान धरते, हृदय में धर्म का टूक ध्यान धरते, समय के योग्य धीरज को संजोकर, समय के योग्य धीरज को संजोकर, कहा राधे अने गंभीर होकर, कहा राधे ने गंभीर होकर, निश्चित धर्म से कुछ काम तो लो, बहुत खेले तनिक विश्राम तो लो, फंसे रथ चक्र को जब तक निकालूं, धनुष धारण करूं, रुको तब तक चलाना फिर बाण तो नहीं अर्जुन, मैं शरण मांगता हूं, समर्थित धर्म से मैं रण मांगता हूं, कलंकित नाम मत अपना करो तुम, हृदय में ध्यान इसका भी धरो तुम, विजय तन की घड़ी भर की दमक है, बस इसी संसार तक उसकी चमक है, भुवन की जीत मिटती है भुवन में, उसे क्या खोजना गिरकर पतन में, शरण केवल उजागर धर्म होगा, सहारा अंत में सत्कर्म होगा। गुलाबी हो उजागर धर्म वाले, बड़ी निष्ठा बड़े सत्कर्म वाले, मरा अन्याय से अभिमन्यु जिस दिन, कहां पर सो रहा था धर्म उस दिन, भला हर भीम को जिस दिन पड़ा था, कहां पर धर्म ये उस दिन डरा था, लगी थी आग जब लाक्षा भवन में, हंसा था धर्म ही तब क्या भुवन में, सभा में द्रौपदी को खींच लाके, सुयोधन की उसे दासी बता के, सुआमा जाति को आदर दिया जो, बहुत सत्कार तुम सबने किया जो, नहीं वो और कुछ सत्कर्म ही था, उजागरशील भूषित धर्म ही था, जुए में हार कर धन धाम जिस दिन, हुए पांडव यदि निष्काम जिस दिन, चले वनवास को तब धर्म था वो, शकुनियों का नहीं अब कर्म था वो, अवधि कर पूर्ण जब लेकिन फिरे वो, असल में धर्म से ही थे गिरे वो, बड़े पापी हुए जो ताज मांगा, किया अन्याय अपना राज मांगा, नहीं धर्मार्थ वो क्यों हारते हैं, अगी है शत्रु को क्यों मारते हैं, हम ही धर्मार्थ क्या कहते रहेंगे, सभी कुछ मौन हो सहते रहेंगे, कितेंगे धर्म को बल अन्य जन भी, तजेंगे क्रूरता छल अन्य जन भी, नदी क्या याचना इन कौरवों ने, क्या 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 न निर्घिन कौरवों ने, मगर तेरे लिए सब धर्म ही था, तुरंत निज मित्र का सत्कर्म ही था, किए का जब उपस्थित फल हुआ है, ग्रसित अभिशाप से संबल हुआ है, चला है खोजने तू धर्म रण में, विषाद कंग्रेस बताने अन्य जन में। शिथिल कर बात किंचित भी न मन तू, न धर्मा धर्म में पड़ फिर तंतु, खड़ा कर पक्ष को शर्म और इसको चढ़ा चाहे तुम संग्राम को।
हाँ, अब देर भी क्या, सुशोभन घर में अब से भी क्या, कृपा कुछ और दिखलाते हैं नहीं क्यों, सुदर्शन उठाते हैं नहीं क्यों, थके बहुविधि स्वयं ललकार करके गया थक पार भी शर्मा करके, लेकिन ये वृक्ष फटता ही नहीं है, प्रकाशित शीश कटता ही नहीं है, जड़ों से मृत्यु झड़कर जा रही है, चतुर्दिक घेर कर मंडला रही है, नींदती नहीं पर वो पास आकर रुकी है प्रीति से अथवा लजा कर, जरा तो पूछिए वो क्यों डरी है, शिखा दुर्दर्श क्या मुझ में भरी है, मलिन वो हो रही इसकी दमक से, लजा थी इसकी तपस्या की चमक से, कहा जो आपने सब कुछ सही है, पर मुझे अपनी चिंता नहीं है, सुयोधन हेतु ही पछता रहा हूं, बिना विजय बनाए जा रहा हूं, विजय निर्वाह केशव स्वजन को, शिथिल सचमुच मत कर पार मन को, अभय हो वेदता जा अंग हरि का, छपरा तो संग हरि का, मही ले सौंपता हूँ व्रत मैं, गगन में खोजता हूँ अन्न पथ में, ले भले ही इस काट को तू पर नहीं पा सकती पुरुष विभ्राट को तू, महानिर्वाण का क्षण आ रहा है, हमारे पुण्य का क्षण आ रहा है, तपस्या से बने हैं यंत्र जिसके, जप याग से कसे हैं तंत्र जिसके, जुटी है कीर्तियों की बाजी जिसमें, चमकती है किरण की राजी जिसमें, हमारा पुण्य जिसमें झूलता है, विभा के पद्म सा जो फूलता है, रचा मैंने जिसे निज पुण्य बल से, दया से दान से निष्ठा चल से, हमारे प्राण सा ही पूत है जो, हुआ सत्धर्म से अद्भुत है जो, न तत्वों की तनिक परवाह जिसको, सुगम सर्वत्र ही है राह जिसको, गगन में जो भय हो घूमता है, विवाह की उर्मियों पर जो झूलता है, हाँ आलोक से निदान पहुंचा, हमारे पुण्य का क्षणान पहुंचा, विवाह सूर्य की जयगान गाओ, मिलाओ तार किरणों के मिलाओ, प्रभामंडल झंकार भरो, जगत की ज्योतियों निज द्वार खोलो, तपस्या रोची भूषित ला रहा हूँ, चढ़ा मैं रश्मि रथ पर आ रहा हूँ,